बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 15 मार्च 2025 और दिन है आज हफ्ते का। तो सुबह का टाइम है जब मैं वीडियो बना रहा हूं। तो माशाल्लाह जी अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर पलाई का काम जारी है। सस्ती पलाई पूरे पाकिस्तान से बेहतरीन फैसिलिटीज़ के साथ। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर बछड़ों के खुर बना रहे हैं। तो तकरीबन आज तीसरा दिन है प्रॉपर जो आए हैं उस्ताद मोहतरम से खुर बनाने के लिए। वो माशाल्लाह 3 दिन हो गए हैं प्रॉपर लगे हुए हैं, सुबह टाइम से और रात को मगरब तक जो है वो मुसलसल चलते रहते हैं। तो बाकी कल हमारी ये वाली खुली बची थी। आज इस खुली के ये वाली साइड जो है जी आपके सामने ये हुज़ैफ़ा साहब का है, मोहम्मद अंसार साहब का, साहिद साहब का, पियाशा सदीक साहबा का, ये कामरान साहब का आ गया। माशाल्लाह 3 बछड़े इनके जो खुरे हैं वो बन चुके हैं। ये अरफान साहब गुजरांवाला से इनके भी माशाल्लाह जो है वो बन गए हैं सुबह। अब तकरीबन 10 बजे का टाइम है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये नईम साहब आ गया माशाल्लाह लाहौर से, उनका बछड़ा। और ये जी अदनान साहब का, ये चेक करें माशाल्लाह जी। ये जो है ये यहाँ से जानवर जो हैं वो अभी गए हुए हैं, जिनमें मेरे ख्याल में इधर होता है वो मनीर साहब का, और इसके साथ 1-2 जानवर लेके गए हैं वहाँ पे। तो बना रहे हैं सींग सॉरी खुर वगैरह। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये अब्दुल रहीम साहब का ये रह गया तकरीबन हमारे इस खुले के ऊपर। ये अब्दुल रहीम साहब का रह गया, ये भी हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। ये शाहिद साहब का, और ये आसफ़ साहब इस्लामाबाद से, ये महमूद सईद साहब का आ गया, याकत साहब मस्कत से, और ये आ गई जी अदनान साहब की बछड़ी माशाल्लाह। ये भी माशाल्लाह क्रॉस होगी और कन्फर्म है। तो ये तकरीबन 4-5 रह गए हैं। तो बाकी अभी जो है वो काम जारी है इंशाअल्लाह। ये भी आज कंप्लीट हो जाएगा इंशाअल्लाह। सारा A to Z जितने रहते जानवर वो हो जाएंगे फाइनल। ये जी वकास साहब की माशाल्लाह बछड़ी आ गई, और ये आ गया जी वकास साहब की 2026 के लिए। ये भी माशाल्लाह 2026 के लिए मनीर साहब का बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह 5 लती जिसे बोलते हैं वो चीज़ है। ये फैसल साहब की माशाल्लाह UK से, और ये आ गया फ़हीम साहब डेनमार्क और पाकिस्तान में, मेरे ख्याल में कराची से बिलोंग करते हैं। ये मोहम्मद अंसारी साहब का आ गया जी, और ये जी अज़ीज़ कैटल फार्म का आ गया माशाल्लाह। और ये आ गई जी अशरफ साहब की ब्राह्मण। ये दोनों चेक करें माशाल्लाह, बड़ी माशाल्लाह बेहतरीन किस्म की इनकी जो है वो हाइट जा रही है। बाकी आउट क्लास है माशाल्लाह सारा सिस्टम इनका। ये भी अशरफ साहब की आ गई पटेली माशाल्लाह। और ये अल्लाह दीदा साहब के दुबई से। तो ये जी माशाल्लाह ये भी अल्लाह दीदा साहब की माशाल्लाह। ये अगले साल के हैं माशाल्लाह। ये 2027 के लिए ये अज़ीज़ कैटल फार्म किया वैसे, लेकिन ये 2 दांत है, मेरे ख्याल में 2027 पे होगी। अभी बच्ची है छोटी। ये 2026 के आ गया है। ये दोनों जो हैं ये माशाल्लाह उस्मान साहब हैं शेखुपुरा से। और ये जी अली साहब का सियालकोट से। और ये आ गया जी शाहिद साहब का 2026 के लिए। और ये जो है ये आ गया जी वकास साहब का, वकास साहब फ्राम कराची से। और ये अब्दुल रहीम साहब का आ गया माशाल्लाह, ये भी कराची से हैं जी। ये मोहम्मद ये अंसारी साहब का आ गया कराची से। और ये आ गया जी आसफ़ जट साहब फ्राम लाहौर से। और ये आ गया जी अख्तर साहब का मैदान से, ये मैदान से आ गया माशाल्लाह जी। और ये है जी कामरान साहब का पटेला। और ये जी अदनान साहब अबू बकर साहब, ये जोड़ी जो है ये इनकी आ गई। और ये जो है ये फार सेल के लिए है हमारे पास। ये माशाल्लाह जी चेक करें, अगर कोई दोस्त लेना चाहे बड़े रीज़नेबल रेट में मिलेगा। बेहतरीन चीज़ है, जालर नाफ चोलिस्तानी प्योर और ख़ूबसूरत कलर। ये जी 804 टैग नंबर 804। और अबू सुफियान साहब फ्राम हैदराबाद सिटी से, ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये जी माशाल्लाह फार सेल के लिए अगर कोई दोस्त लेना चाहे
और ये आ गया जी अख्तर साहब का दूसरा बछड़ा मर्दान से। चेक करें माशाल्लाह इसकी गुलाइयाँ। ये या ख्वाजा मुबीन साहब का माशाल्लाह, ये जी माशाल्लाह बेहतरीन और आउट क्लास। ये आ गया साहिद शेख साहब का दूसरा बछड़ा माशाल्लाह। और ये आ गया हुज़ैफ़ा साहब का कराची से। ये हुसनैन साहब इस्लामाबाद से। और ये आ गया जी ख्वाजा मुबीन साहब का कराची से। और ये आ गया जी सुलेमान साहब का। बाकी ये बछड़े जो हैं ये सींग अभी इधर बना रहे हैं शेड के नीचे, तो चेक करें माशाल्लाह बेहतरीन किस्म के जो हैं वो माशाल्लाह सींग बन रहे हैं जानवरों के। ये चेक करें, ये मनीर साहब तुर्की से, ये उनका बछड़ा जो है वो हटाया हुआ है नीचे। इसके बाद जो है ये अदनान साहब का अबू बकर साहब फ्राम कराची से, टैग नंबर 59। तो ये जी माशाल्लाह फिर इसके सींग बनेंगे, पाँव खुर वगैरह। तो ये जी माशाल्लाह इसके चारों खुर जो हैं वो कंप्लीट हो गए माशाल्लाह, बराबर एकदम गोल और बेहतरीन किस्म के। ये जी माशाल्लाह, चलो उतरो। ये जी माशाल्लाह बेहतरीन। ये जी माशाल्लाह चौधरी अहमद अली साहब फ्राम लाहौर से 25 के लिए। ये चौधरी अहमद अली साहब का 2026 के लिए। ये कलीम साहब का आ गया USA से। तो बाकी माशाल्लाह जी अज़ीज़ कैटल फार्म के जो है माशाल्लाह आज तमाम जानवरों के जो हैं वो खुर वगैरह कंप्लीट हो जाएंगे। तो बाकी माशाल्लाह पलाई जो है वो जारी है, सस्ती पलाई हो रही है। अगर कोई दोस्त पलवाना चाहे बछड़े तो रब्ता कर सकते हैं, जो नंबर स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं। आपको तमाम डिटेल जो है वो तफसील के साथ बता दी जाएगी। तो इंशाअल्लाह अगर कोई दोस्त विज़िट करना चाहता है तो आप आएँ विज़िट करें, तो इंशाअल्लाह आपको माहौल जो है वो बड़ा पसंद आएगा। अज़ीज़ कैटल फार्म का बिल्कुल देसी ऑर्गेनिक फीड के ऊपर देसी माहौल में, तो बड़ी बेहतरीन किस्म की जानवर जो हैं वो तैयार होके डिलीवर होते हैं। ये जी लाहौर से आ गया नवीस साहब का। ये जी अदनान साहब का पेशावर से माशाल्लाह, खुद वो जर्मनी में होते हैं। और ये आ गया जी हमारे दोस्त हैं जी जेलम से मोहसिन साहब, ये माशाल्लाह उनका आ गया। ये भी मोहसिन साहब का UK से। तो माशाल्लाह जी पूरे पाकिस्तान से जानवर हमारे पास आए हुए हैं पलवाई के लिए। तो आप किसी भी शहर से हों, पाकिस्तान से कराची से पेशावर तक किसी भी शहर से हों, आपका तलक आप बछड़ा जो है वो पलवाई के लिए दे सकते हैं बिला झिझक। तो इंशाअल्लाह जानवर तैयार होने के बाद कुर्बानी के मौके पे आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म आपके दरवाज़े पे जानवर पहुंचाएगा। तो बाकी पलाई हमारी जो है वज़न के हिसाब से है 13,500 रुपये से स्टार्ट होती है हमारी पलाई वनडे के ऊपर। तो जैसे जानवर का वज़न बढ़ता है उसकी फीड भी बढ़ती है, उसी हिसाब से पलाई भी हमारी बढ़ती है। 1 kg से 200 kg तक जो है हमारी पलाई वो 13,500 रुपये, और 200 से 300 kg तक जो है वो हमारी पलाई 16,500 रुपये, और 300 से 400 kg तक जो है वो हमारी पलाई वो 20,000 रुपये, और 400 से ऊपर 500 kg के दरमियान जो पलाई है हमारी वेट की वो 25,000 रुपये। फिर पर 100 kg जो है वो 5,000 रुपये ऐड होता है। ये जी माशाल्लाह नुमान हुसैन साहब की आ गई बछड़ी। ये आ गया लाहौर से मलक शबीर साहब, ये ब्रिगेडियर साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये जी कलीम साहब के माशाल्लाह, ये भी माशाल्लाह जी बड़े बेहतरीन हो गए जब से वंडा स्टार्ट हुआ है माशाल्लाह। बड़ी रौनक शाइनिंग आ गई इनके ऊपर, खूबसूरती माशाल्लाह नज़र आती है। तो ये जी माशाल्लाह साहिद साहब की, ये साहिद साहब की गाय का बच्चा, ये साथ है खालिद साहब की गाय का बच्चा, ये अज़ीज़ कैटल फार्म के आगे बच्चे। ये जो है सामने ये आबद साहब की माशाल्लाह बछड़ी है,
ये अज़ीज़ कैटल फार्म की आ गई साथ, ये खालिद साहब की आ गई, ये वकास साहब की आ गई, ये मलक शबीर साहब की आ गई, और ये जो है ये शाहिद साहब की आ गई। ये नईम साहब का जोड़ा आमने सामने खड़ा है माशाल्लाह, चुलिस्तानी और साहिवाल। ये अज़ीज़ कैटल फार्म की आ गई माशाल्लाह जी, दोनों गायें। और ये जी माशाल्लाह अशरफ साहब की, ये माशाल्लाह जी बच्चे भी अशरफ साहब के आ गए। ये गाय भी जो है ये अशरफ साहब की, और ये बच्चा पार्टी। बाकी दुआ में याद रखिएगा, इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।